सब्सक्राइब कीजिए टेक गुरु सपोर्ट चैनल को और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर व्हाट्सएप पर वीडियो कॉल करने पर आवाज़ नहीं जा रही है तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करें। तो अगर आप व्हाट्सएप पर किसी को वीडियो कॉल कर रहे हैं और आपके मोबाइल से आवाज़ नहीं जा रही है तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करना है, चलिए सीखते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल की सेटिंग में आ जाना है। मोबाइल की सेटिंग को ओपन कीजिए। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन। अगर आपको ये ऑप्शन नहीं मिल रहा है तो आप ऊपर या नीचे देखिए, आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा, या फिर आप यहाँ सेटिंग में सर्च भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको साउंड एंड वाइब्रेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा एडजस्ट वॉल्यूम, तो आपको इस वॉल्यूम को फुल कर देना है। इस वॉल्यूम को फुल करने के बाद अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा साइलेंट मोड। अगर ये इनेबल है तो इसको आपको बंद कर देना है। ये दोनों सेटिंग करने के बाद अब आपको यहाँ से बाहर आ जाना है। अब आपको सेटिंग में ही ऊपर या नीचे एक ऑप्शन खोजना है ऐप्स का। तो यहाँ पर ऐप्स का ऑप्शन है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा मैनेज ऐप्स का, या फिर हो सकता है आपके मोबाइल में ऐप मैनेजमेंट या फिर ऐप मैनेजर जैसा ऑप्शन हो, तो उस पर आपको क्लिक करना है। फिर यहाँ पर आपके मोबाइल की सारी ऐप्स आ जाएंगी। तो आपको अपने व्हाट्सएप को ढूंढना है। तो यहाँ से थोड़ा सा स्क्रॉल कीजिए और अब यहाँ पर आपको व्हाट्सएप कुछ इस प्रकार से आ जाएगा। तो आपको इस पर क्लिक करना है। आप इस सेटिंग को इस प्रकार से भी ओपन कर सकते हैं। यहाँ से आप बाहर आ जाइए। आपको अपने व्हाट्सएप पर 2-3 सेकंड के लिए उंगली से दबा कर रखना है। फिर यहाँ पर आपको एक छोटा सा आई बटन दिखेगा या फिर यहाँ पर ऐप इन्फो दिखेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। अब आपके व्हाट्सएप की ऐप इन्फो ओपन हो जाएगी। अब यहाँ से सबसे पहले आपको इसको फोर्स स्टॉप पर क्लिक करके ओके कर देना है। और अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा क्लियर डेटा का, या फिर यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा स्टोरेज का, इस पर आपको क्लिक करना है। फिर यहाँ क्लियर डेटा वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको क्लियर कैसे कर देना है और ओके कर दीजिए। यहाँ पर आपको केवल क्लियर कैसे करना है, क्लियर ऑल डेटा मत कीजिएगा। इसके बाद आपको बैक करना है थोड़ा सा, और अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऐप परमिशन का, या फिर केवल परमिशन लिखा होगा, तो आपको इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ से थोड़ा सा स्क्रॉल कीजिए और देखिए ऊपर में आपको मिलेगा अलाउड, उसके बाद नीचे में आपको मिलेगा नॉट अलाउड। तो जो परमिशन नॉट अलाउड हैं तो उसमें देखिए एक ऑप्शन होगा माइक्रोफोन का, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से इसको अलाउ कर देना है। इतना करने के बाद अब आपको इससे बाहर आ जाना है। यहाँ से इसको बैक कर लीजिए। अब इसके बाद आपको आ जाना है प्ले स्टोर पर। प्ले स्टोर पर आने के बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है व्हाट्सएप। व्हाट्सएप सर्च करने के बाद अगर यहाँ पर अपडेट का ऑप्शन आ रहा है तो आपको अपने व्हाट्सएप को अपडेट कर देना है। फिलहाल के लिए मेरे व्हाट्सएप में कोई भी अपडेट नहीं आ रहा है, तो यहाँ से मैं इसको बैक कर लेता हूँ। अब आपको अपने मोबाइल को एक बार रिबूट करना है, या फिर रिस्टार्ट कर लीजिए, या फिर उसको स्विच ऑफ करके दोबारा से ओपन कर लीजिए। उसके बाद आपका ये प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगा। अगर फिर भी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो एक बार आप अपने मोबाइल की कनेक्टिविटी चेक कर लीजिए और अपने मोबाइल का स्पीकर भी चेक कर लीजिए। कई बार मोबाइल में अच्छा नेटवर्क ना होने की वजह से भी आवाज़ नहीं जाती है। तो आई होप कि आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, वीडियो हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ लीजिएगा।